ये तो भूखा ही मार देंगे हमको। हेलो नमस्कार सर, मैं आइडिया कंपनी की तरफ से राकेश बात कर रहा हूँ। क्या मदद कर सकता हूँ सर आपकी? तुमने हमारी जिंदगी खराब कर दी। अरे हमने खुद की खराब कर ली भैया, कॉल सेंटर में जॉब करके तुम्हारी काहे खराब करेंगे? दिक्कत बताओ क्या हो रही है? अरे जब भी हमारी सेटिंग रिया हमको फोन करती है तुम सारे जने मिलकर झट से नेटवर्क काट लेते हो। हम क्या करें? अरे हाँ क्यों नहीं, हमारे हाथ में तो नेटवर्क का बटन रहता है ना। जैसे ही रिया तुमको फोन करती है हम बटन दबा देते हैं झट से। और क्या, कल रिया हमको फोन पे पप्पी देने वाली थी, पप्पी की तो आवाज नहीं आई, तुमने नेटवर्क काट लिए, सिर्फ टू टू की आवाज आई। क्या करें? अरे रोए काहे रहे हो, दोबारा से फोन कर लेते उसको। बहुत कोशिश कर ली, लगी नहीं रहा फोन, जैसी फोन लगा रहे हो बिजी जा रहा है। देखो बताते हुए बड़ा दुख हो रहा है कि तुम्हारे हिस्से की पप्पी कहीं और बढ़ रही है। बहुत सीधे हो यार तुम। इससे पहले कि रिया पूरी खुल के बढ़ जाए लोगों में, भागो। कहाँ भागे? अरे रिया